Assalamu alaikum, welcome back. This is our second lecture, but before starting the second lecture, I would like to have a summary of what we learned in the first lecture. So let's see what we learned in the first lecture. So the first thing we saw was that digital signal processing is the processing of signals using digital computers. The input signal may be an analog one or it may be a digital one. If this is an analog signal, then we first perform analog to digital conversion to make it digital, and at the end we again convert it from digital to analog so that we can use it. Now, DSP systems offer some advantages, and these advantages are accuracy, flexibility, cost effectiveness, and offline processing and time sharing. And due to this reason, these systems have replaced their analog counterparts wherever possible. But all these advantages come at the cost of additional complexity, and that complexity is due to this analog to digital and digital to analog conversion. Also, DSP systems are not good at higher frequencies. So, in the first part of our lecture, we will be discussing analog to digital conversion. As we saw in the previous class, that we have analog to digital conversion before feeding the signal to the digital computer, and towards the end we have digital to analog conversion, which makes the signal analog again. So right now we will be focusing on analog to digital conversion. Actually, analog to digital conversion consists of two steps. Number one is sampling, and number two is quantization. Now, if you can see here, we have at input xt, that is, the signal is a function of continuous time. But after sampling, it is xn, that is, the signal is a function of a discrete number n. So, in fact, before sampling, the signal is continuous time, continuous valued signal, or you may say it is analog signal, and after sampling, it is discrete time, continuous valued signal. Now, then we feed the signal to quantization block of the quantizer, where this discrete time continuous valued signal is converted to discrete time discrete valued signal. That x cap represents that this is not the actual value of x, rather it is some rounded off or estimated value of x. So from here we start with a continuous time continuous valued signal, or an analog signal. And here we get a discrete time, discrete valued signal, or we can say a digital signal. Okay, so let's start with sampling. What is sampling? बात ये है कि हमारे पास एक continuous signal है और उसको हम discrete signal में बदल रहे हैं. यही बात हमने अभी थोड़ी देर पहले की थी. So let's see what's happening here. In this particular example, what you can see, there is a signal which is a sinusoid shown in blue color, and this is a continuous time continuous valued signal. The frequency of this sinusoid is 1 cycle per second, and it is a continuous time continuous valued signal. It has been shown for 2 seconds. Now if we see the red bars, you can see that these red bars are not continuous. They
are equidistant on time scale. Here you can see. Okay. Actually, these are different samples that have been taken from this continuous valued continuous time signal. Hum ek khas time ke baad ek sample read karte hain, phir ek utne hi time ke baad dusra sample read karte hain, phir utne hi time ke baad teesra sample read karte hain, aur is tarah ye cheez chalti chali jati hai. Agar sampling frequency 50 samples per second hai, jaisa ki yahan par hai, to ek second ke andar, yani yahan se lekar yahan tak kul 50 samples liye jayenge. Okay, now we can change the sampling frequency according to our needs. For example, this is 50 samples per second, but here in the next slide it is 30 samples per second. So the time between two consecutive intervals will be 1 upon 30 seconds. And you can see that now the time is between two samples is more than the previous sampling frequency. That's why the sampling frequency is less, because sampling frequency is the reciprocal of sampling time. Then I reduce it further, 25 samples per second, and then I reduced it further, it is 10 samples per second. So this is how ideal sampling is done. That is, we have a continuous time, continuous valued signal, and we decide a sampling time after which we get one sample, then another time, then another sample, then after the same time, another sample, then after the same time, another sample. So this is what we are doing during the sample. But the first thing that might come in your mind is that, what is it? Are not we losing some information? Definitely, you will be thinking that you are losing some information. Why? Because what we have seen is that we are taking the samples only after a certain time interval, and during that time, what was the value of the signal? We did not sample it, so we do not know what was the value of the signal during that time interval. So it appears that we lose some information when we perform sampling. But it only appears. Now we have to do some mathematical analysis to see that can we do sampling without losing any useful information. Okay, so now I'm going to play the theme music. Only 15 seconds of my childhood film series Earwolf, and the thing is that you see here the first audio is sampled at 6 kilo samples per second, that is 6,000 hertz. The second has been sampled at 11 kilohertz. The third has been sampled at 22 kilohertz, and the last one is sampled at 44 kilohertz. So I will play these one by one and you will see what's happening. Try to listen carefully so that you can see the difference between the four sampling rates. So let's start with the 6 kilo sample rate.
Okay, now. Okay, if you see here, the sound was not very good quality. ऐसा लग रहा था जैसे वो पुराने जमाने के जो मोबाइल फोन होते थे, अब शुरू में पॉलीफोनिक टोन्स आई थी, तो उस तरह की आवाज थी. मैं एक बार आपको दोबारा इसका इनिशियल वो सुनाता हूँ. Now move to 11K. Now the 22K. And now the last one, the 44K. So, what is the difference? Can you notice the difference or not? Actually, अगर मैं बिल्कुल summarize करके बात करने की कोशिश करूँ, तो जैसे जैसे सैंपलिंग रेट बढ़ रहा है वैसे वैसे क्या हो रहा है, इंफॉर्मेशन साउंड में बढ़ती जा रही है, साउंड में डिटेल्स बढ़ती जा रही हैं. अगर कोई एको है या कोई झुंझुनाहट है किसी पर्टिकुलर व्हाट डू यू से इंस्ट्रूमेंट की, तो वो 6K पर या 11K पर सुनाई नहीं दे रही, बट इट स्टार्ट्स to appear at 22K और 44K पर बहुत वाज़ेह तौर पर सुनाई देती है. इसका मतलब क्या है? अगर हम सैम्पलिंग रेट को एक खास लेवल पर रखें तो अगर कोई इंफॉर्मेशन लॉस होगी तो वो इतनी कम होगी कि हमारे लिए वो ना होने के बराबर होगा. लेकिन हमें फायदा क्या होगा कि हम उसको डिजिटल में ले जाएंगे और वहां पर डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग के सारे फायदे यूज कर सकेंगे, जो कि क्या है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस, फ्लेक्सिबिलिटी एंड ऑफलाइन प्रोसेसिंग एंड व्हाट डू यू से एक्यूरेसी. ठीक है, तो इतना तो पता लग गया कि ठीक है शायद कुछ इंफॉर्मेशन लॉस होती हो, लेकिन एक खास लेवल से ऊपर अगर हम चले जाते हैं तो हमें एनफ इंफॉर्मेशन मिल रही होती है. तो अब जो अगला सवाल आता है वो ये, भाई प्रोबेबली मैंने कई मर्तबा ये प्रेस कर दिया था, सो लेट्स सी. मुझे तो बहुत मजा आ रहा है क्योंकि मेरे बचपन की यादें हैं और बड़ा खून गर्म हो जाता था. आप एयरवुल्फ थीम सॉन्ग रख कर लिख कर यूट्यूब पर सर्च करें, यू विल डेफिनेटली एंजॉय. सो मैं देखता हूं अब आगे बढ़ पाते हैं या नहीं. तो ये 44 के आ गए, अब इसके बाद हम अगले पर मूव करते हैं. जी,
सो अभी हम बात कर रहे थे कि एक खास वैल्यू से ऊपर सैंपलिंग रेट को रखेंगे तो इट वुड बी ओके, इट वुड बी परफेक्ट. बट अब जो सवाल आता है वो ये आता है कि भाई क्या क्राइटेरियन होगा, हमें कैसे पता लगेगा कि वो ऑप्टिमल सैंपलिंग रेट क्या है जो कि अगर हम रखेंगे तो हमारा इंफॉर्मेशन लॉस नहीं होगा. तो अब हमें यही देखना है और हम डेफिनेटली ये चीज मैथमेटिकल एनालिसिस करेंगे कि क्या सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए कि जिसके बाद हमारा इंफॉर्मेशन लॉस ना हो या इतना कम हो कि हमें पता ना चल सके. सो लेट्स सी. सो दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू बी आंसर्ड बाय आइडियल सैंपलिंग थ्योरम. बट बिफोर गोइंग टू द आइडियल सैंपलिंग थ्योरम हमें कुछ चीजें रिव्यू करनी होंगी जो इससे पहले हम सर्किट एनालिसिस के कोर्स में या मोस्टली लीनियर सिग्नल्स एंड सिस्टम्स के कोर्स में पढ़ चुके. अगर आप सामने देखेंगे, दिस इज अ रेक्टेंगुलर पल्स जिसका एरिया वन यूनिट है. वन अपॉन एप्सिलॉन किसकी हाइट है और एप्सिलॉन किसकी वेट है. नाउ वी हैव लर्नड इन सिग्नल्स एंड सिस्टम्स कि अगर हम इसकी व्हाट डू यू से विड्थ कम करते जाएं और एरिया बढ़ा सॉरी विड्थ कम करते जाएं और इसकी लेंथ बढ़ाते जाएं इस तरह के इसका एरिया मेंटेन रहे वन पर, तो जैसे जैसे विड्थ कम होगी एरिया बढ़ेगा. एंड व्हेन दिस विड्थ विल अप्रोच जीरो द एरिया विल अप्रोच इंफिनिटी. इन दैट पर्टिकुलर केस दिस सिग्नल बिकम्स अ यूनिट इंपल्स फंक्शन और यूनिट सैंपल. इसमें जो एरो है ये बता रहा होता है कि एक्चुअली ये विद इन नो टाइम इंफिनिटी तक गया है और उसके बाद जीरो पर वापस आया है. डेफिनेटली प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं है, ये एक आइडियल कॉन्सेप्ट है. दूसरी बात, जब मैं इसके साथ वन लिखता हूं तो ये वन एक्चुअली इसका वेट होता है, ये इसका एम्पलीट्यूड नहीं होता. वेट का मतलब व्हाट इज द एरिया ऑफ दिस रेक्टेंगुलर पल्स, क्योंकि यूनिट इंपल्स असल में एक रेक्टेंगुलर पल्स की डिराइव्ड फॉर्म है. सो लेट्स सी सम प्रॉपर्टीज ऑफ यूनिट इंपल्सेस. नाउ वी कैन सी हियर this is del t, that is a unit impulse that is centered at t is equal to 0. Now if we delay it by t naught seconds, it will become del t minus t naught. So this impulse, now you can see, has shifted from 0 to t naught. Now another property is that if we multiply a signal with a unit impulse, that is a unit impulse at 0 seconds, only the signal value that is at the location of unit impulse, that is 0 seconds, will remain. Everything else will be vanished, because if we are multiplying this signal, the signal value at the location of unit impulse is being multiplied with 1, so it remains. All other values are multiplied with 0. So we get a zero. तो मतलब क्या हुआ कि अगर हम किसी फंक्शन को यूनिट इंपल्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो फंक्शन तमाम जगहों से खत्म हो जाता है, सिर्फ एक जगह पर बाकी रह जाता है जहां पर वो यूनिट इंपल्स थी. अब अगर हमने डेल टी से मल्टीप्लाई किया है फंक्शन को, इसका क्या मतलब है कि आपका जो यूनिट इंपल्स है वो 0 सेकेंड के ऊपर है, तो हमारे पास सिर्फ x जीरो बाकी रह जाएगा. और उसी तरह अगर हमने इस डिलेड फंक्शन से इसको मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास जो वैल्यू रह जाएगी वो एक्स टी नॉट होगी, यानी कि सिग्नल की वो वैल्यू जो कि टी नॉट सेकेंड पर है जहां पर यूनिट इंपल्स मौजूद थी. लेट्स मूव फर्दर. हियर यू कैन सी 3 impulses. वन इज एट 0 seconds एंड द सेकेंड वन इज टी नॉट सेकेंड्स. And the third one is at minus t naught seconds.
So they are equidistant unit impulses. So if this is del t, this is del t minus t naught, and this is del t plus t naught. So we can write this function as the sum of these three impulses, that is del t plus t naught plus del t minus t naught. And if I want to use the sigma notation, so it is k is equal to minus 1 to 1 del t minus k t naught. So ये मुझसे गलती हुई है, यहाँ पर कैपिटल टी नॉट है और यहाँ पर स्मॉल टी नॉट है, तो आप वाइस वर्सा देख सकते हैं इसको. ओके, इफ वी पुट के इज इक्वल टू जीरो, इट विल बिकम डेल टी, दैट इज दिस फंक्शन. इफ वी पुट के इज इक्वल टू वन, इट विल बिकम डेल टी माइनस टी नॉट, दैट इज दिस फंक्शन. And if I put k is equal to minus 1, it will become del t plus t naught, that is this function. Okay, now these were only three impulses. So if we have infinite impulses, each with a distance of t naught seconds from the previous one, as we can see here, this is called an impulse train, then this function can be rewritten for infinite impulses. The only difference we have to do is that we put k is equal to minus infinity to infinity. So an impulse train is mathematically represented as k is equal to minus infinity to infinity del t minus kts. Let's see what is ideal sampling. Suppose we have this signal xt and we want to sample it at equal intervals. Sampling time is ts. So what we can do is that we can multiply this signal with an impulse train. That is xt multiplied by this is the impulse train. Now we know that when we multiply a signal with an impulse, the signal vanishes from all the places but the location of the signal. So if we multiply this signal with an impulse train, the signal will vanish from all the places from 0 to ts, but will remain intact at 0, then at ts, then at 2ts. So we will have an impulse train weighted by this function. This multiplication of these two signals is mathematically given here, and after the multiplication, what we get x is a function of n into ts. So now, rather than being the function of time, x has become a function of n, that is sample number. So ideal sampling is nothing but multiplication of our signal with an impulse train. And the time period of that impulse train will be ts is equal to 1 over fs, where fs is the sampling frequency. Now, what ideal sampling theorem states, actually it is related with the spectrum of the signal. We know that spectrum of the signal contains all the harmonics, that is all the information in the signal. So if after some processing, after doing some operation, the spectrum is still intact, we can say that signal is still there and no information is missing. But if after doing some operation, there is a change in the spectrum, then we can say that okay, the information has changed. So what we have to see now is that when we multiply the function with an impulse train, that is when we perform ideal sampling, what happens
to the spectrum of the signal that is being sampled. For that, the first thing we need to know is that what is the spectrum of an impulse train? Impulse train ka spectrum kya hota hai aur kaisa hota hai? Dusri cheez jo hame dekhni hai wo ye hai ki when we multiplied two signals in time domain, what would happen to their spectra in frequency domain? Agar hum time domain mein do signals ko multiply karte hain aur hamare case mein is waqt ek signal jo hai wo hai hamara signal jisko sample karna hai aur hamara dusra signal hai impulse train. Theek hai, to signals and systems mein humne padha tha, when we multiply two signals, it is equivalent to convolution of their spectra in frequency domain. Yahan par ek parenthesis missing hai, wo please aap khayal kar dijiyega, laga dijiyega. So if we multiply two signals, their spectra are convolved in frequency domain. Suppose we have a band limited signal. By band limited means that it has a restricted band. For example, this is the envelope of spectrum of a signal. ये एक envelope है, ये मतलब नहीं है कि इसका spectrum जो है वो एक triangular wave है. ये सिर्फ ये बता रहा है कि ये signal है जिसकी सारी frequencies 0 से b के दरमियान मौजूद हैं. दूसरे लफ्जों में इसकी जो bandwidth है वो है b radians per second. ये hertz में नहीं है bandwidth, क्योंकि आप देख सकते हैं x-axis पर omega है. Now if this is from 0 to b is the bandwidth, then what is this 0 to minus b? So we know that in signals, whether we are talking about circuit analysis or you're talking about signals and systems or DSP, we use complex exponentials. So a positive exponential and a negative exponential. That's why we have two-sided spectra, one on positive side and one on negative side. So the negative side is nothing but the mirror image of the positive side. Now if we are multiplying our signal with impulse train in time domain, we are convolving their spectra. So this is the assumed spectrum of our signal, and this is being convolved with an impulse train, because the spectrum of an impulse train is also an impulse train with a space of omega s between two signals. Humne omega s ke upar, yani fs ke upar sample kiya tha. Omega s will be 2 pi fs. Okay, and every impulse have a weight of 2 pi over ts, where ts is the sampling time. So we know that if we convolve a signal with an impulse centered at t naught, that signal will shift from 0 to t naught. Likewise, if we are talking about frequency, if we convolve our spectrum with an impulse in frequency domain located at omega naught, sorry, ye complete nahi hai, it will be x, main yahan likh deta hun, it will be x omega minus omega naught. So if we convolve our spectrum, this spectrum x omega with this impulse train, which has a magnitude of 2 pi over ts, and it has infinite impulses equally distributed with
distance of omega s between each. Then what we are going to get, we are going to get the same spectrum repeated with each impulse. क्यों? इसलिए कि जब हम एक इंपल्स के साथ स्पेक्ट्रम को किसी भी कन्वॉल्व करेंगे तो वो स्पेक्ट्रम उस जगह पर मूव हो जाएगा जहां पर वो इंपल्स है. तो जब हम इस इंपल्स के साथ मूव करेंगे कन्वॉल्व करेंगे तो आपको यहां पर एक स्पेक्ट्रम मिलेगा. अगर आप इस इंपल्स के साथ कन्वॉल्व करेंगे तो आपको यहां पर इंपल्स मिलेगा. अगर आप इस इंपल्स के साथ कन्वॉल्व करेंगे तो यहां पर आपको स्पेक्ट्रम मिलेगा. इसका मतलब यू विल गेट मल्टीपल कॉपीज ऑफ दिस स्पेक्ट्रम. ओके, तो अब अगर हमारे पास एक इंपल्स ट्रेन है फ्रीक्वेंसी डोमेन में जिसमें दो इंपल्सेस के दरमियान ओमेगा एस का डिस्टेंस है, दिस इज जीरो, देन ओमेगा एस, देन टू ओमेगा नॉट. Now, we know that omega s is equal to 2 pi over Ts, where Ts is the sampling time, or we can say it is equal to 2 pi Fs, where Fs is the sampling frequency. तो अब अगर मैं sampling time बढ़ाऊंगा, sampling time बढ़ाने का मतलब क्या होगा? Sampling time बढ़ाने का मतलब ये है कि मैं अब ज्यादा देर से सैंपल कर रहा होगा, दो कंसेक्टिव सैंपल्स के दरमियान डिस्टेंस ज्यादा होगा. ठीक है, ये मैं टाइम डोमेन की बात कर रहा हूं. अब जब मैं सैंपलिंग टाइम बढ़ाऊंगा तो क्योंकि सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी रेसिप्रोकल है सैंपलिंग टाइम की, तो सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी जो है वो कम होने लगेगी. दैट इज वी विल बी गेटिंग लेस नंबर ऑफ सैंपल्स पर सेकेंड. तो ये काम तो टाइम डोमेन में हो रहा है कि अगर मैं सैंपलिंग टाइम बढ़ा रहा हूं सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी कम हो रही है. ठीक है, लेकिन उसका इफेक्ट क्या पड़ेगा फ्रीक्वेंसी डोमेन में, अब हम ये देखना चाह रहे हैं. तो देखें, अगर मैं इस टी एस को बढ़ा रहा हूं तो डेफिनेटली डेनोमिनेटर में होने की वजह से ओमेगा एस विल रिड्यूस. एंड ओमेगा एस रिड्यूस होने की मतलब यह है कि दो कंसेक्टिव इंपल्सेस के दरमियान डिस्टेंस कम हो जाएगा. लेकिन अगर मैं इस टी एस को बढ़ाने के बजाय कम करूंगा तो मेरा ओमेगा एस बढ़ेगा. और जब ये ओमेगा एस बढ़ेगा तो इसका मतलब मेरे दो कंसेक्टिव सैंपल्स के दरमियान डिस्टेंस बढ़ रहा होगा फ्रीक्वेंसी डोमेन के अंदर. ठीक है, अब अगर मेरे पास मेरा जो सिग्नल था उसकी शेप, उसके स्पेक्ट्रम की शेप ये थी, तो जैसा कि हमने लास्ट में देखा, लास्ट स्लाइड में, we will get multiple copies of the spectrum. Definitely, क्योंकि impulse train weighted है by 2 pi Ts, तो ये triangular spectrum जो हम दिखा रहे हैं envelope, ये भी weighted हो जाएंगे. But बुनियादी चीज ये है कि हमारा जो spectrum है, एक spectrum था, अब उसकी multiple copies हमें मौजूद मिल रही हैं. और अगर अब मैं इस मल्टीपल कॉपीज के पर एक लो पास फिल्टर अप्लाई कर दूं, एंड ऑल ऑफ यू नो व्हाट अ लो पास फिल्टर इज,
तो ये सारे जो कॉपीज हैं दे विल बी फिल्टर्ड और हमारे पास सिर्फ ओरिजिनल स्पेक्ट्रम बाकी रह जाएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर हमने अच्छी सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी पर, ऑप्टिमम सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी पर अपने सिग्नल को सैंपल किया है, तो एक अच्छा डिजाइन लो पास फिल्टर अप्लाई करके हम उस सिग्नल को वापस एक्वायर कर सकते हैं विदाउट एनी इंफॉर्मेशन लॉस। तो जो शुरू में हमारे सवाल दिमाग में ये सवाल आ रहा था कि देयर विल बी एन इंफॉर्मेशन लॉस व्हेन वी आर डूइंग सैंपलिंग, द आंसर इज नो, देयर इज नो लॉस इफ वी आर सिलेक्टिंग एन ऑप्टिमल सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी और सैंपलिंग रेट। अब जो सवाल आ जाता है वो ये आ जाता है कि भाई वो सैंपलिंग रेट कैसे पता चलेगा। तो देखते हैं, बात ये थी कि हमारे सिग्नल की बैंडविड्थ थी बी, सो द डिस्टेंस फ्रॉम हेयर टू हेयर इज बी, ठीक है जी। लाइकवाइज द डिस्टेंस फ्रॉम हेयर टू हेयर इज ऑल्सो बी। नाउ वी डू नॉट नो कि इनके दरमियान कितना फासला है, लेकिन इतना पता चल रहा है कि बी यहां है और बी यहां है, तो टोटल ये डिस्टेंस जो है वो 2b से ज्यादा है। अब अगर यह डिस्टेंस 2b से ज्यादा है, हम कहते हैं कि वी जस्ट रिड्यूस दिस ओमेगा s, हम ओमेगा s ऐसे रिड्यूस करते हैं कि सी हियर, ये जीरो से बी तक आ गया और यहां से यहां तक भी बी है और यहां से यहां तक बी है, सो द टोटल इज टू बी। इस पोजीशन पर भी अगर हम एक आइडियल लो पास फिल्टर अप्लाई करें हियर, तो जो मल्टीपल कॉपीज इसकी होंगी वो कैंसिल हो जाएंगी, ऑल दीज विल बी फिल्टर्ड आउट एंड ओनली द मेन कॉपी ऑफ द स्पेक्ट्रम विल बी इंटैक्ट। नाउ वी कैन से दैट ओके आवर ओमेगा एस शुड बी एट लीस्ट इक्वल टू ट्वाइस of bandwidth. Now what if it is less than 2b? For example, yahan se yahan tak b aa gaya. Ab definitely jo dusri copy banegi iski wo isse overlap karegi. ये जो लोकेशन है ये पोजीशन, इस पोजीशन में इस स्पेक्ट्रम की पॉजिटिव साइड और इस स्पेक्ट्रम की नेगेटिव साइड ऐड होने लगेंगी और इस पोजीशन में वो फ्रीक्वेंसीज अपीयर हो रही होंगी, ये वाली फ्रीक्वेंसीज जो कि इन पोजीशंस की हैं नहीं।
नतीजतन यहां से आगे स्पेक्ट्रम खराब हो जाएगा, स्पेक्ट्रम इंटैक्ट नहीं रहेगा, और जब स्पेक्ट्रम इंटैक्ट नहीं रहेगा तो डेफिनेटली हमारा सिग्नल जो है वो उसकी इंफॉर्मेशन लॉस हो जाएगी। यानी हम ये कह सकते हैं कि दिस इज ओमेगा एस इज लेस देन 2b एंड द वन और द टॉप इज omega s is greater than twice of bandwidth. अब हम ये कह तो सकते हैं कि जी अगर 2b के बराबर है या उससे ज्यादा है हमारी सैम्पलिंग फ्रीक्वेंसी तो हमारा सिग्नल इंटैक्ट रहेगा क्योंकि उसके स्पेक्ट्रम में कोई चेंज नहीं आ रहा। बट थोड़ा सा रियलिस्टिक होकर देखें तो आइडियल लो पास फिल्टर डज नॉट एग्जिस्ट। हमें जो फिल्टर मिलेंगे वो कुछ इस तरह के मिलेंगे। सो इन एक्चुअल प्रैक्टिस हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी है सैम्पलिंग फ्रीक्वेंसी उसको 2b यानी ट्वाइस ऑफ बैंडविड्थ से ज्यादा होना चाहिए। ओके, सो अगर हम सैंपलिंग फ्रीक्वेंसी को सैंपल कर रहे हैं ट्वाइस ऑफ बैंडविड्थ से ज्यादा, फॉर एग्जांपल हमारे पास ऑडियो सिग्नल है, हमें पता है कि ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज जो है वो 20 किलोहर्ट्ज तक होती है। यानी हमें जो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी मिल सकती है उस सिग्नल में वो क्या है, वो है 20 किलोहर्ट्ज। सो ट्वाइस ऑफ बैंडविड्थ क्या होगा, 40 किलोहर्ट्ज। अब 40 तो बिल्कुल एग्जैक्ट ट्वाइस ऑफ बैंडविड्थ हो रहा है, हम उससे थोड़े ज्यादा पर सैंपलिंग करेंगे। आप यूजुअली देखेंगे कि जो आपको वेव फाइल्स मिलती हैं या जो डिफॉल्ट ऑप्शन होता है ऑडियो रिकॉर्डिंग का वो 44 किलोहर्ट्ज पर होता है, विच इज डेफिनेटली ग्रेटर देन 40 किलोहर्ट्ज विच इज ट्वाइस ऑफ द मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी ऑफ आवर ऑडियो सिग्नल। ठीक है जी, तो ये बेसिक आइडिया है सैम्पलिंग थ्योरम का कि हमें सैम्पलिंग फ्रीक्वेंसी को ट्वाइस ऑफ बैंडविड्थ से ज्यादा रखना चाहिए। अगर हम ये काम कर लेते हैं तो हमारा सिग्नल स्पेक्ट्रम इंटैक्ट रहता है, और सिग्नल स्पेक्ट्रम इंटैक्ट रहने का मतलब ये है कि हम सिग्नल की इंफॉर्मेशन रिट्रीव कर सकते हैं विदाउट एनी डिफिकल्टी बाय जस्ट अप्लाइंग अ लो पास फिल्टर एंड देयर इज नो लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन। नाउ वी मूव टू द सेकंड स्टेप ऑफ एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्जन, दैट इज क्वांटाइजेशन। सबसे पहले हमने सैम्पलिंग की, सैम्पलिंग थ्योरम हमने देख ली, और अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ जा रहे हैं, क्वांटाइजेशन। क्वांटाइजेशन इज एक्चुअली व्हाट डू यू से, मैनी टू वन मैपिंग ऑफ द इनपुट सिग्नल। अब ये मैनी टू वन मैपिंग का मतलब क्या है, अगर आप इस फिगर को देखें तो देयर आर फोर वैल्यूज, माइनस वन, माइनस 0.3 एंड 1, चार वैल्यूज हैं जिनके ऊपर सारी सिग्नल वैल्यूज मैप हो रही हैं। एक्चुअली व्हाट्स हैपनिंग इज दैट, आप ये समझ लीजिए कि ये एक बॉर्डर है, दूसरा बॉर्डर ये जीरो लाइन है, तीसरा बॉर्डर ये है। इन वैल्यूज के दरमियान जो भी वैल्यू आएगी, चाहे वो यहां है, चाहे वो यहां है, चाहे वो यहां है, उसको हम एक जगह राउंड ऑफ कर देंगे। ठीक है, तो ये है क्वांटाइजेशन। अब अगर आप सैंपल देखें, ये सैंपल यहां पर लिया गया था, ये वैल्यू थी,
ये सैंपल यहां पर लिया गया था, एग्जैक्टली यही वैल्यू थी जो क्वांटाइजेशन के बाद रही, और ये सैंपल कोई यहां पर लिया गया था। तो इस रेंज और इस रेंज के दरमियान जो कुछ होगा उसको हम इस वैल्यू पर मूव कर देंगे। इसी तरह यहां से आगे, फॉर एग्जांपल मैंने 0.6 के ऊपर ये लाइन डाली है, 0.6 से आगे जो भी वैल्यू होंगी वो सब की सब 1 के ऊपर मैप हो जाएंगी, और इसी तरह 0 से -0.5 के दरमियान ये सारी वैल्यूज जो हैं वो यहां अराउंड 0.4 के ऊपर मैप हो जाएंगी। ठीक है, तो ये होती है क्वांटाइजेशन। नाउ द क्वेश्चन इज के व्हाई डू वी क्वांटाइज, एंड आंसर इज सिंपल। देखिए, जब हम कंटिन्यूअस वैल्यूड सिग्नल की बात करते हैं इसका मतलब ये होगा कि 1 से लेके -1 तक जितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं फ्रैक्शंस में वो सब के सब ये सिग्नल एक्वायर कर सकता है। इट मे हैव अ वैल्यू ऑफ 0.57382, इट मे हैव अ वैल्यू ऑफ 0.97864, इट मे हैव अ वैल्यू ऑफ 0.0001, but we know that in computer systems we cannot have infinite values. Hamare paas standard data formats hain, integer ya double floating point, 8 bit integer, 16 bit integer, hame sara data usi mein hi rakhna hota hai. So those may have only limited values that can be stored. Ab yahan agar hamare paas 4 values aa rahi hain, 1, 2, 3, 4, तो इसका मतलब क्या है, 4 मुख्तलिफ कॉम्बिनेशन। सो एक्चुअली दिस इज अ 2 बिट क्वांटाइजर। लॉजिक डिजाइनिंग में आपने ये चीज पढ़ी थी कि 2 बिट्स के जो मैक्सिमम कॉम्बिनेशन है 2^2 वो बनेंगे 4। तो इस तरह से 4 मुख्तलिफ वैल्यूज पर आप जो हैं वो अपने डेटा को मैप कर देंगे। अब ये क्वांटाइजेशन है मिड राइज और मिड ट्रेड, मेरे ख्याल में हम इसको आगे के लिए छोड़ते हैं। तो अब सवाल फिर वही आ जाता है, क्या हम इंफॉर्मेशन लूज कर रहे हैं? और यकीनन हम इंफॉर्मेशन लूज कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं भाई? देखें, एक वैल्यू थी 0.9, उसको भी आपने 1 बना दिया। एक वैल्यू थी 0.7, उसको भी 1 बना दिया। एक वैल्यू थी 0.83, उसको भी 1 बना दिया। एक वैल्यू थी 1.2, उसको भी 1 बना दिया। तो डेफिनेटली देयर वॉज अ वेरिएशन, बट अब वो सारी वैल्यूज 1 पर आ चुकी हैं, तो वो वेरिएशन खत्म हो गई। इसका मतलब क्वांटाइजेशन, इट इज क्वांटाइजेशन, यहां पर गलती है, सो देयर इज नो सैंपलिंग, इट इज क्वांटाइजेशन। चलो जी, इतना काफी है कि आपको पता लग जाए कि ये सैंपलिंग नहीं है, सो इट इज क्वांटाइजेशन। तो हाँ, बिल्कुल ऐसा हो रहा है, जब भी हम मैनी टू वन मैपिंग करते हैं कि मुख्तलिफ वैल्यूज आखिर में एक ही पॉइंट पर मैप हो रही हैं, तो हमारे पास कोई लॉजिक नहीं होती जिससे हम ये पता कर सकें कि जो वैल्यू मैप हुई है वो किस वैल्यू से आई थी। सो इन क्वांटाइजेशन देयर इज लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन, एंड देन इफ देयर इज सम लॉस ऑफ इंफॉर्मेशन यू मस्ट आस्क, इनफैक्ट यू शुड नॉट, ये नहीं मैंने मुझे कहना चाहिए कि यू मे आस्क, यू मस्ट आस्क, ये सवाल आपके दिमाग में आना ही चाहिए कि भाई इंफॉर्मेशन लॉस हो रही है, सिग्नल खराब हो रहा है, क्यों कर रहे हैं डिजिटल फिर हम? तो जवाब जवाब के लिए हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। लेट्स सी, हमने पहले सैंपलिंग के इफेक्ट देखे थे, अब हम क्वांटाइजेशन के इफेक्ट देखते हैं। लेट्स प्ले द सिग्नल। This time it's 20 seconds.
सो आपको फर्क महसूस हुआ होगा, और अगर आपको फर्क महसूस नहीं हुआ तो आप एक बार वीडियो रिवाइंड करके दोबारा देख लीजिएगा. डेफिनेटली देयर इज अ डिफरेंस. एक्चुअली द फर्स्ट ऑडियो इज सैंपल्ड एट 8 बिट्स. And the second audio is sampled at 16 bits. अब 8 bits का मतलब क्या है कि जो हमारी total range है audio की, वो audio की range उस पूरी range में 2^8 different values हैं जो आप ले सकते हैं, यानी आपका signal acquire कर सकता है. तो 2^8 is good. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. यानी इसमें 256 values आ सकती हैं. But definitely 2^16 is much bigger. So 2^16 bit audio की आवाज ज़्यादा clear होगी. उसमें जो वेरिएशंस आएंगी एम्पलीट्यूड में वो ज्यादा क्लियर होंगी और आवाज ज्यादा खूबसूरत होगी. अच्छा, जो दो साउंड्स आपको सुनाई, इसमें जो 8 बिट वाली साउंड थी उसको आप दोबारा सुनिएगा और जरा गौर से सुनिएगा. आप देखेंगे कि उसमें एक हिजिंग साउंड मुस्तकिल आ रही है जो कि 16 बिट वाले में नहीं है. ठीक है, वो जो हिजिंग साउंड या नॉइस है, एक्चुअली नॉइस है, उसको हम क्वांटाइजेशन नॉइस कहते हैं. और वो उस वजह से आ रही होती है कि आपने, क्योंकि क्वांटाइजेशन इंटरवल्स कम रखे होते हैं, ज्यादा वैल्यूज, ज्यादा बड़ी रेंज की वैल्यूज एक पर्टिकुलर लेवल के ऊपर आप मैप हो रही होती हैं, तो आपके जो सिग्नल में डिफरेंस आता है जिसको हम क्वांटाइजेशन एरर कहते हैं, वो बहुत बढ़ जाता है. अब ये जो स्लाइड है इसमें हमने आपको क्वांटाइजेशन एग्जाम्पल, क्वांटाइजेशन नॉइस की एग्जाम्पल दिखाई है. अब आप सोच रहे होंगे कि जी यहां पर सैम्पलिंग तो नजर ही नहीं आ रही है. तो बात यह है कि जैसे कि पहले आपको बताया था, जो आपको बेसिक आइडिया दिया वो आइडियल सैम्पलिंग का था, बट ये जो करंटली यहां पर सैम्पलिंग नजर आ रही है, दिस इज द प्रैक्टिकल और रियल सैम्पलिंग. ठीक है, जिसमें आप डेटा को सैंपल करते हैं और उसके बाद उसी वैल्यू पर होल्ड कर लेते हैं. ठीक है, एनीवे जो चीज इसमें देखने की है वो ये है कि ये हमारा ओरिजिनल सिग्नल था, लेकिन हमारा सैंपलिंग इस तरह से हो रही है. तो जो डिफरेंस ओरिजिनल और सैंपल्ड वर्जन के दरमियान आ रहा है वो हम यहां पर प्लॉट कर रहे हैं. इसको हम कहते हैं क्वांटाइजेशन एरर या क्वांटाइजेशन नॉइस. नॉइस इसलिए कहते हैं कि यूजुअली एक हिजिंग साउंड की तरह नॉइस में हमारे साउंड के अंदर आ रही होती है. तो ये क्वांटाइजेशन नॉइस जितनी कम होगी उतना बेहतर होगा. और ये कब कम होगी? जब हम नंबर ऑफ इंटरवल्स ज्यादा रखेंगे. ठीक है, सो दैट्स ऑल अबाउट एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्जन, दैट इज सैम्पलिंग एंड क्वांटाइजेशन. इंशाल्लाह इसके बाद हम शुरू करेंगे सिग्नल एंड स्पेक्ट्रम. स्पेक्ट्रम डेफिनेटली आप सिग्नल सिस्टम में तफसील से पढ़ चुके हैं, बट नाउ वी विल सी हाउ द स्पेक्ट्रा ऑफ व्हाट डू यू से डिस्क्रीट सिस्टम्स आर डिफरेंट फ्रॉम द स्पेक्ट्रा ऑफ कंटिन्यूअस सिग्नल. थैंक यू वेरी मच.